आयुर्वेद में इसका ऐसा कोई उपचार है जिससे हम जो है इसको जड़ से खत्म कर सकें? गुरुजी, आपने सुना, हम बात करेंगे श्वास रोग के बारे में। आज सांस से जुड़े हुए कौन कौन से रोग होते हैं और कैसे हम आयुर्वेद के माध्यम से इसको हरा सकते हैं, क्योंकि आजकल का जो समय चल रहा है पॉल्यूशन से भरा हुआ, उसमें इस टॉपिक की बहुत ज्यादा जरूरत है। देखिए, सांस की नाड़ी में, फेफड़ों में यदि बलगम सूख जाए जी तो खांसी बड़ी भयंकर होती है जी और रोगी को सांस लेने में बहुत तकलीफ होती है। एलोपैथिक में तो ऑक्सीजन लगा देते हैं जी और जो आयुर्वेदिक यूनानी होम्योपैथिक है ये हीलर दे देते हैं, जी बिल्कुल। परंतु उससे रोग नहीं समाप्त होता। रोग समाप्त करने के लिए देसी जड़ी बूटियां हैं। आज पूरे संसार में एलोपैथिक में कोई दवाई बनी नहीं किसी रोग की। जहाँ पे तकलीफ है उसको सुन किया जाता है, यह है एलोपैथिक में। जी बिल्कुल। आयुर्वेद यूनानी होम्योपैथिक में हम डॉक्टरों को नहीं कह सकते कि आपकी गलती है। ये गलती है उन फैक्ट्रियों की जिनमें ये दवाइयाँ बनती हैं। जब किसी दवाई का नुस्खा पूरा नहीं होगा, लाभ नहीं करेगा। जब लाभ नहीं करेगा तो फिर उसके दवाई का खाने का फायदा क्या है? और हर जगह या से मशीनों से टेस्ट करके दवाई देंगे या फिर आपसे पूछे तकलीफ क्या तब दवाई देंगे। परंतु स्वास्थ्य विचार एकमात्र आश्रम ऐसा है कि ना रोगी से पूछना, ना मशीन से टेस्ट करना। यहाँ का नियम है कि जिस दिन आना उस दिन बुधवार नहीं हो, बुधवार की मैं छुट्टी रखता हूँ। गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में आए। जिस दिन आना उस दिन रात्रि 10 बजे तक खा पी के दांतन कूड़ा करके बड़ी लच्ची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह 9 से 10 के अंदर अपना नामकरण कराएं। 10 से 12 में नाड़ी परीक्षण करता हूँ। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलवे से सिर के बाल तक की MRI, CT स्कैन, एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ECG, सोनोग्राफी सब कुछ 5 सेकंड में हो जाते हैं। फिर उसमें जो भी रोग मिलता है सब दवाइयाँ दी जाती हैं। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने का तेल है, आंख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। यानी जो भी रोग नाड़ी परीक्षण में आएगा सब दवाइयाँ दी जाएंगी। इन दवाइयों का वजन 15 किलो से 20 किलो के बीच का होता है 15 दिन की दवाई का। और जिस दिन रोगी आता है उसी दिन उसको 15 से 20% आराम भी मिल जाता है। अब जैसे आपका सांस फूल रहा है, सांस में लेने में आपको बहुत तकलीफ हो रही है, खांसी आ रही है परंतु बलगम नहीं निकल रहा है, तो आपको चाहिए कि हरड़ 10 ग्राम, भेड़ा 20 ग्राम, आंवला 40 ग्राम, सौंठ 50 ग्राम, पीपल छोटी 50 ग्राम, वायवरिंग 50 ग्राम। अब ये 6 चीज़ें कूट के पीस के ब्रीक पाउडर बना लें। अब इस एक पाउडर का चम्मच लेके शहद में मिला के उसको चाट लें। उसके चाटने से जो आपको खांसी के झटके लग रहे थे वो बंद हो जाएंगे और जो अंदर आपकी सांस की नाली में, फेफड़ों में बलगम सूखा हुआ था वो पिघलना शुरू हो जाएगा और लैट्रिन के द्वारा निकलेगा, खांसने से मुंह से नहीं निकलेगा। परंतु इसमें खान पान पर विशेष ध्यान देना। चीनी का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना। छना हुआ आटा नहीं चाहिए, चोकर वाला आटा। और इसमें गेहूं की रोटी लेनी, बाकी जितने अनाज सब ले सकते हैं। और खाना हमेशा ताज़ा ताज़ा गर्म गर्म। खाना खाते समय 2 गिलास गर्म पानी, लहसुन प्याज अदरक का रस मिला के पीना अति आवश्यक है। उसका नियम है कि 2-4 गिलास खाना खाया, फिर 2 घुट पानी पिया। पानी पीने में, खाना खाने में यदि आप 1 घंटा लगाते हैं तो आपका चाहे कितना पुराने से पुराना रोग है, 15 दिन में आपको 40 से 50% आराम मिलेगा। महीने 1.5 महीने में रोग समाप्त होगा, दवाइयाँ बंद हो जाएंगी। परंतु एक बात का ध्यान रखना कि दाल सब्जी जो भी आप लें वो छिलके वाली लेनी, धुली हुई दाल नहीं लेनी, छिली हुई सब्जी लेनी। क्योंकि दालों का, सब्जियों का जो छिलका, इसके अंदर सोडियम, पोटासियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, सिलिकॉन, आयरन, गंध सब छिलके के साथ होता है। जब हम इसको निकाल के फेंक देते हैं तो हमें रोगों से जूझना पड़ता है। यदि हम इसको ले रहे हैं और पानी हमेशा गर्म पी रहे हैं, दिन का खाना 12 बजे से पहले खाते हैं, रात्रि का खाना दिन आज सोने से पहले खा लेते हैं और खाना खाने के बाद 5 मिनट के लिए दांतन कूड़ा करके वज्रासन बैठते हैं। दिन का टाइम है तो 10 मिनट तक थोड़ा सा घूम के 20 मिनट के लिए शवासन लेते हैं। 5 मिनट के लिए बाईं साइड करवट लें, 3 मिनट के लिए दाईं साइड करवट लें। उसके बाद उठ के आपके शरीर में इतना हल्कापन आ जाएगा जैसे आप 8 घंटे की निंद्रा पूरी करके उठे। परंतु शाम का वज्रासन से उठ के कम से कम आधा घंटा आपको घूमना है। उसके बाद 1.5 घंटा आपने विश्राम करना है। विश्राम करते समय चाहे आप धार्मिक सीरियल देखें, चाहे धार्मिक किताबें पढ़ें, चाहे परिवार में, आस पड़ोस में, रिश्तेदार में बातचीत करें, आपकी इच्छा है। रात ठीक 9 बजे सो जाएं। सुबह 4 बजे आपके पेट का अलार्म लगेगा। एकदम यदि आप उठ गए तब तो बहुत बढ़िया, यदि आलस किया तो कपड़े भी खराब हो जाएंगे। इतना प्रेशर बनता है इन दवाइयों से। और एक ही प्रेशर में पेट साफ होगा। उसके बाद दांतन कूड़ा करके आधा घंटा कपालभाति, 15 मिनट भस्त्रिका, 8-10 बार अग्निसार, 15-20 बार जयी, 25-30 बार ब्रह्मणी, 1 घंटा लोन ब्लोन करना अति आवश्यक है। अब आपको न खांसी उठेगी न खांसी का रोग रहेगा। और इसके बाद यदि आपके पास टाइम है तो मणुकासन, पवन मुक्तासन, गौमुखासन, शवासन, सर्वांगासन, हलासन, शीर्षासन, 2-2, 4-4 मिनट इसको कर लेते हैं तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि हॉस्पिटल, नर्सिंग होम, डॉक्टर, नर्सें मिलेंगी परंतु रोगी नहीं मिलेगा। जी।
तो बिल्कुल रोगी नहीं मिलेगा अगर आप आयुर्वेद को फॉलो करते हैं। और गुरुजी अक्सर आपको अपने कार्यक्रम के दौरान बताते हैं कि अगर आप गुरुजी के कहे मुताबिक अपनी जीवनचर्या को अगर आप ढाल लेते हैं, जो नुस्खे गुरुजी यहाँ बताते हैं, जो छोटी छोटी बातें आपको बताते हैं आयुर्वेद से जुड़ी, ठीक उसी प्रकार से अगर आप अपनी जीवन शैली को चलाते हैं तो आप कभी रोगी नहीं रहेंगे। और गुरुजी अक्सर आपको ये भी बताते हैं कि आपको योग को फॉलो करना है, क्योंकि जो योगी होता है वो रोगी नहीं होता। इसलिए इन बातों को आप ध्यान में रखें। और साथ साथ जो गुरुजी यहाँ उपाय बताते हैं, अगर आप चाहते हैं कि वो नुस्खे हमेशा आशीर्वाद स्वरूप आपके पास रहे, जब भी कोई रोग सताए आप देख सके कि गुरुजी इस रोग के बारे में क्या कहते हैं, क्या कुछ इसका उपचार है, तो आप फौरन से उन किताबों को उठाएं और देखें कि क्या क्या जानकारी गुरुजी ने इसमें दी हुई है और उनको फौरन अपनाएं और रोग मुक्त हो जाएं। किताबों को मंगाने के लिए जो टीवी स्क्रीन पर 4 नंबर है, इन पे कॉल करके आप घर बैठे अपनी पुस्तकें प्राप्त कर सकते हैं और अपने साथ साथ अपनों का इलाज कर सकते हैं। महिलाओं के लिए विशेष नियम है कि जब वो यहाँ पर आएंगी तो सूट सलवार पहन कर आएंगी, सलवार में नाड़ा होना चाहिए, इलास्टिक नहीं होनी चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। कोई जानकारी आप लेना चाहते हैं स्वस्थ विचार आश्रम से जुड़ी हुई, नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर है। कॉल करने का समय है सुबह 10 बजे से लेकर शाम 5 बजे के बीच। यहाँ एक दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं, आइए जान लेते हैं क्या है इनकी समस्या। हेलो, नमस्कार, नाम बताएं, कहां से बात कर रहे हैं आप? जी, सवाल करें, गुरुजी सुन रहे हैं आपको। प्रश्न करें आप। जी, तो दर्शकों यहाँ आपको बता दूं कि ये आयुर्वेद से जुड़ा हुआ कार्यक्रम है। अगर कोई रोग आपको सता रहा है तो आप गुरुजी से बात करें। यहाँ पर गुरुजी आपकी शारीरिक समस्याओं का समाधान करने के लिए बैठे हैं आयुर्वेद के माध्यम से। बाकी दर्शकों, कोई रोग से संबंधित कोई जानकारी आप लेना चाहते हैं, एड़ी से लेकर सर के बाल तक का कोई भी रोग आपको सता रहा है तो आप फौरन गुरुजी से जुड़ सकते हैं। लाइव कार्यक्रम है, ये नंबर आपकी स्क्रीन पर है 9999248154, इस पर फोन उठाएं, अभी कॉल करें, गुरुजी से सवाल करें और अपनी शारीरिक समस्या का आप समाधान प्राप्त करें। इसके अलावा दर्शकों, जो यहाँ पर गुरुजी उपाय बताते हैं, अगर आप उन्हें दोबारा से सुनना चाहते हैं तो आप उन्हें हमारे यूट्यूब चैनल स्वस्थ विचार सेहत की बात पर सुन सकते हैं। यहाँ पर आपको वो सभी नुस्खे मिलते हैं, वो सभी बातें मिलती हैं जो गुरुजी कार्यक्रम के दौरान बताते हैं। साथ ही साथ उन लोगों के इंटरव्यूज भी मिलते हैं जो स्वस्थ विचार आश्रम में आने के बाद पूर्ण रूप से स्वस्थ हुए हैं। किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर चलाए जा रहे हैं। गुरुजी, अभी जैसा कि शुरुआत में हमने बात की कि हम यहाँ श्वास रोग के बारे में बात कर रहे हैं, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि पॉल्यूशन बहुत ज्यादा बढ़ गया है, तो कौन से वो छोटे छोटे नुस्खे अपनाकर हम अपनी जो श्वास नली है उसको हम स्वच्छ रख सकते हैं ताकि हम घर बैठे भी एक स्वच्छ हवा का आनंद ले सके? देखिए, सर्दी का मौसम है जी, अजवाइन भून करके अलग रख लें, सेला मिश्री या कुज्जा मिश्री छोटी छोटी डाली करके रख लें। जी, जब भी आपको सांस लेने में तकलीफ हो या खांसी आपको अचानक उठ जाए तो थोड़ी अजवाइन मुंह में डाल के और करीब 2-3 ग्राम का टुकड़ा मिश्री का मुंह में रखे चूसे, ना तो खांसी उठेगी ना आपको सांस लेने में तकलीफ होगी और इससे नुकसान भी कोई नहीं होगा। जी, तो यही है आयुर्वेद की ताकत, यही है वो छोटी छोटी चीजें जो अक्सर आपकी रसोई घर में मौजूद रहती है। आपको बाहर कहीं नहीं जाना है, आपको बस इन छोटी छोटी चीजों का इस्तेमाल करना है और कोई भी रोग आपको सता रहा है उसका आप उपचार कर सकते हैं। कोई जानकारी स्वस्थ विचार आश्रम से जुड़ी हुई लेना चाहते हैं, नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर है। कॉल करने का समय है सुबह 10 बजे से लेकर शाम 5 बजे के बीच। यहाँ एक दर्शक हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इनसे बात करते हैं। हेलो, नमस्कार, नाम बताएं, कहां से बात कर रही हैं आप? सवाल करें, गुरुजी सुन रहे हैं आपको। जी, ऑटिज्म का इलाज, गुरुजी मंदबुद्धि बच्चों का इलाज। देखिए बेटा, मंदबुद्धि बच्चों का इलाज पूरे संसार में मेडिकल साइंस के पास नहीं है और मेरे पास इसका उपचार ऐसा है जैसे दूध में से मक्खी निकालना। बच्चा मंदबुद्धि नहीं होता, तीव्र बुद्धि होता है। ये सारा नुक्स होता है माँ का, जब माँ के पेट में बच्चा होता है और माँ ठंडी चीज़ों का सेवन करती है तो बच्चे के दिमाग के चारों तरफ नजला जम जाता है, जिसका इलाज पूरे संसार में मेडिकल साइंस के पास नहीं है। और मेरे पास इसका उपचार ऐसे है जैसे दूध में से मक्खी निकालना। आपने टीवी के माध्यम से ऐसे कई माँ बापों के प्रवचन सुने होंगे कि उनके बच्चों को डॉक्टर ने कहा था कि ये सारी उम्र ऐसा रहेगा, ये ठीक नहीं हो सकता। आज वो बच्चे कितने अच्छे होनहार हैं और जो उनके बराबरी के बच्चे, उनसे उनका दिमाग 1.5 गुना फालतू है। जी, तो यहाँ पर गुरुजी ने आपको ये तो बताया ही है कि किस प्रकार से आपके बच्चे का उपचार यहाँ किया जाएगा। साथ ही साथ आपके साथ साथ उन सभी माताओं को, बहनों को भी सुनने को मिला है कि अक्सर जो हम प्रेगनेंसी के दौरान जो महिलाएं होती हैं ठंडी सी चीजों का सेवन करती हैं और कहीं ना कहीं वो जो नजला होता है वो बच्चे के दिमाग में जम जाता है और उसकी वजह से उन्हें मंदबुद्धि जो रोग है उसका शिकार होना पड़ता है। तो आप जो है अपनी आदतों को यही बदल डालें। गुरुजी जो कार्यक्रम आपके बीच लेकर आते हैं, आपको आपकी गलतियां ही बताते हैं और साथ ही साथ सुधार भी बताते हैं कि कैसे आप जो है अपने रोग का उपचार कर सकते हैं, किसी रोग को आप बढ़ावा ना दें, गुरुजी के कहे मुताबिक अपनी जीवनचर्या को आप ढालें। और रही बात आपके बच्चे की, तो आपका जो बच्चा है वो पूर्ण रूप से स्वस्थ हो सकता है अगर आप ऐसे माता पिताओं के इंटरव्यूज को सुनना चाहते हैं, ऐसे बच्चों को देखना चाहते हैं जो स्वस्थ विचार आश्रम में आने के बाद बिल्कुल ठीक हुए हैं, नॉर्मल बच्चों की तरह गुजर हैं। तो उसके लिए आप स्वस्थ विचार सेहत की बात हमारे YouTube चैनल पर जाएं। यहाँ पर आपको उन माता पिताओं के इंटरव्यूज मिलेंगे जिनके बच्चे मंदबुद्धि थे और जो उनका दिमाग है वो अविकसित था और आज वो बच्चे एकदम नॉर्मल है और जैसा कि गुरुजी बताते हैं कि अपनी उम्र के बच्चों से भी ज्यादा होशियार है। तो देर ना करें, जल्द से जल्द अपने बच्चे को स्वस्थ विचार आश्रम लेकर आए। आश्रम पर आने की जानकारी आपकी टीवी स्क्रीन पर है। यहाँ गुरुजी एक व्हाट्सएप मैसेज हम ले लेते हैं। ये व्हाट्सएप मैसेज हमें आया है गणेश दास जी का, जो कि 74 वर्षीय है। ये लिखते हैं कि गुरुजी, मैं 20-22 साल से बीपी शुगर की दवाई ले रहा हूँ, अब मेरे घुटने में भी दर्द रहने लगा है, कृपया मेरा मार्गदर्शन करें। देखो, कल भी आपका फोन व्हाट्सएप आया था, मैंने बताया था कि मेरे लिए हर एक रोग ऐसे है जैसे खेत में से गाजर मूली निकालना। मेडिकल में तो कोई दवाई ऐसी बनी नहीं जो कि रोग को जड़ से काट दे। वो बिजनेस है, जितनी देर तक उस दवाई का नशा है आप कहेंगे मैं ठीक हूँ, नशा टूटते रोग और बढ़ता है। स्वस्थ विचार एकमात्र आश्रम ऐसा है कि ना तो रोगी मुंह से बोलता है कि मुझे तकलीफ है, ना किसी मशीन से टेस्ट किया जाता है, ना कागज पत्र देखा जाता है, ना कोई टेस्ट रिपोर्ट देखी जाती है। यहाँ का नियम है कि बुधवार की मैं छुट्टी रखता हूँ, गुरुवार से लेकर मंगलवार तक नाड़ी परीक्षण करता हूँ। जिस दिन आपने आना उस दिन रात्रि 10 बजे तक खा पी के दातन कूला करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहे। सुबह 9 से 10 के अंदर अपना नामकरण कराना, 10 से 12 में नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलवे से सिर के बाल तक की MRI, CT स्कैन, एक्सरा, अल्ट्रासाउंड, ECG, सोनोग्राफी, सब कुछ 5 सेकंड में नाड़ी परीक्षण होगी। फिर उसके बाद दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आंख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। यदि दवाई आप नियम से लेंगे, परहेज करेंगे, तो जिस दिन आएंगे उस दिन घुटने के दर्द में, BP में, शुगर में आपको कम से कम 20% आराम तो जरूर मिलेगा।
15 दिन की दवाई से आपको 50 से 60% आराम मिलेगा। 1 महीने में रोग समाप्त होकर दवाइयां बंद हो जाएंगी। जी, तो गणेश दास जी, आप परेशान ना हो। आपके जो समस्या है उसका समाधान स्वस्थ विचार आश्रम में संभव है, लेकिन उसके लिए आपको स्वस्थ विचार आश्रम आना होगा, नाड़ी परीक्षण करवाना होगा, क्योंकि गुरुजी बिना नाड़ी परीक्षण के दवाएं नहीं सुझाते हैं। आप जल्द से जल्द यहाँ पर आए, नाड़ी परीक्षण करवाएं, अपने रोग का सही कारण आप जानें और उसके बाद जो दवाएं गुरुजी देंगे नियम पर इसके साथ सेवन करके अपने रोग से आप छुटकारा पाएं। कोई भी जानकारी आप स्वस्थ विचार आश्रम से जुड़ी हुई लेना चाहते हैं, नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर है। कॉल करने का समय है सुबह 10 बजे से लेकर शाम 5 बजे के बीच। गुरुजी, जैसा कि गणेश दास जी अभी हमारे साथ जुड़े थे, इन्होंने बताया कि इनको घुटने में दर्द की समस्या है, उम्र है 74 वर्ष, लेकिन देखा जा रहा है कि एक बहुत कम उम्र का बच्चा भी है, चाहे वो 12-15 साल का है, चाहे वो 20-22 साल के नौजवान है, घुटनों का दर्द जो है वो सबको ही अपना शिकार बना रहा है। कारण क्या है और उपचार क्या है? इसका कारण है खड़े खड़े खाना, खड़े खड़े पीना। जी उसके घुटने में दर्द लाजमी होगा। जी टेम्परेरी रिलीफ के लिए तो इसको लहसुन का रस किसी भी चिकनी चीज़ में मिला के मालिश करें, टेम्परेरी रिलीफ मिल जाती है, परंतु परमानेंट तभी मिलेगी जब नाड़ी परीक्षण के बाद दवाइयाँ खाएंगे। जी, तो यहाँ पर गुरुजी ने आपको टेम्परेरी रिलीफ, जिनके घुटनों में दर्द रहता है, उनको बताया है कि लहसुन का रस जो है आप किसी भी चिकनी चीज में, चाहे वो देसी घी हो, गाय का शुद्ध देसी घी हो, या फिर वो सरसों का तेल, आप उसमें उसको मिलाएं और मालिश करें। इससे आपके जो घुटनों का दर्द है, चाहे वो किसी भी उम्र का है, उनको आराम जरूर मिलेगा। लेकिन उसके साथ साथ आपको अपने जो घुटनों का दर्द है उसका कारण भी जानना है कि कहीं वो बड़ी समस्या तो नहीं है, कहीं कोई किसी प्रकार की उसमें कोई कमी तो नहीं आ गई है हमारी घुटने की हड्डी में। इसको जानने के लिए आपको गुरुजी से नाड़ी परीक्षण करवाना ही होगा। नाड़ी परीक्षण के करवाने के लिए जो नियम है वो सभी आपकी टीवी स्क्रीन पर चलाए जा रहे हैं। फिर भी कोई शंका है, आपके मन में कोई सवाल है, किसी प्रकार की जानकारी आप लेना चाहते हैं, नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर है। कॉल करने का समय है सुबह 10 बजे से लेकर शाम 5 बजे के बीच। और स्वस्थ विचार आश्रम की बुधवार को छुट्टी रहती है। यहाँ आने से पहले आपको इस दिन का खास ख्याल रखना है। दर्शकों, यहाँ रुकना एक छोटे से अंतराल के लिए, आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए अपना पसंदीदा कार्यक्रम स्वस्थ विचार। मेरा नाम बलिहार सिंह है।